जी ना, आप देख रहे हैं WM TV डे फ्रेंड्स। अक्सर औकात लोग पूछते हैं जी हमारे ना आवाज़ आ रही है वॉशिंग मशीन की, स्पिन के टाइम मसला आ रहा है, हमारी वॉशिंग मशीन पानी ड्रेन किए जा रही है, वॉशिंग मशीन पानी लिए जा रही है। ठीक है, वो टेक्निकल इश्यूज़ होते हैं जो कि पार्ट रिप्लेस करने से होते हैं। अगर आपकी वॉशिंग मशीन साउंड करती है और बैरिंग की आवाज़ आती है तो फिर ये डैम्पिंग क्लच गेयर बॉक्स चेंज होगा उसका। ठीक है, फिल वक्त इस का मसला ये था इस वॉशिंग मशीन का, एक तो इसकी स्पिन के टाइम बड़ी आवाज़ आ रही थी, दूसरा इसका ड्रेन ऑटोमेटिकली हुए जा रहा था। ठीक है जी, हमने जब इसकी ट्रेसिंग की तो इसकी ड्रेन मोटर ख़राब थी और इसका गियर बॉक्स ख़राब था। ये हमने चेंज किया। अब आपको दिखा सकते हैं, ये फिज़िकली पार्ट हमके वॉशिंग मशीन है। ठीक है जी, हायर की वॉशिंग मशीन है 15 kg की, उसमें ये पार्ट लगे हुए हैं, उसमें ये दोनों मसले आ रहे थे, लिहाजा दोनों पार्ट ही रिप्लेस हुए हैं। लोग ये पूछते हैं जी क्या ये रिपेयर होते हैं? ये रिपेयर नहीं होते हैं। अगर रिपेयर, पहली बात है जो इसकी फ़िटिंग लगी होती है गियर बॉक्स की, वो चाइना की फ़िटिंग होती है, कंपनी की फ़िटिंग होती है। अगर इसको हम खोल लें तो इसको लोकल बंदा आम जो बंद नहीं कर सकता। नंबर 2, ये जो ड्रेन मोटर है ये भी रिपेयरेबल नहीं होती है। लिहाजा वॉशिंग मशीन के जो स्पेयर पार्ट्स होते हैं ये अक्सर औकात रिप्लेस ही होते हैं, न्यू पार्ट विद न्यू पार्ट। ठीक है, चेंज होते हैं, रिपेयर नहीं होते हैं। अक्सर औकात लोग पूछते हैं जी हमने रिपेयर करवाने हैं। वॉशिंग मशीन रिपेयरिंग के ज़ुमरे में आ जाती है, लेकिन जो पार्ट होते हैं वो हमेशा रिप्लेस ही होते हैं। अगर PCB किट में मसला आ जाता है, फंक्शंस में मसला आ जाता है, तो वाटर नट वाल में मसला आ जाता है, तो हमेशा यही कोशिश करें कि अपनी वॉशिंग मशीन को नए पार्ट के साथ रिप्लेस करें ताकि उसकी परफॉर्मेंस एफिशिएंसी देर पा हो सके और लाइफ टाइम हो सके। तो बराए मेहरबानी ये इस तरह की मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और ये मुकम्मल आपको दिखा दिया है, इसमें गियर बॉक्स में मसला था, इसके बैरिंग में मसला था, इसकी गरारी डैमेज हुई थी, टूटी हुई थी। ठीक है, इसमें अगर थोड़ा सा कचरा भी आ जाए तो ये मसला करना स्टार्ट कर देती है। ये जो आपको वाइट कलर की गरारी नज़र आ रही है ये डैमेज हो गई थी, इसी वजह से ये डैम्पिंग क्लच, आपको ऊपर वाला डैम्पिंग क्लच नज़र आ रहा होगा उसकी गरारी डैमेज हुई, नीचे वाला न्यू डैम्पिंग क्लच हमने रिप्लेस किया। ठीक है, ये दोनों आपके सामने पड़े हुए हैं। ठीक है जी, तो ये बाज़ औक़ात जो गरारी एक पार्ट टूट जाता है वो रिप्लेस सिर्फ गरारी, बाज़ दफ़ा लोग कहते हैं जी हमने सिर्फ गरारी रिपेयर करवानी है, तो गरारी रिपेयर नहीं होती है, ये पूरे का पूरा डैम्पिंग क्लच या गियर बॉक्स ही चेंज होता है। बराए मेहरबानी अगर इस तरह का मज़ीद इन्फॉर्मेशन चाहते हैं हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों में शेयर करें। और मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। और अगर आप लोग भी तसल्ली बख्श काम करवाना चाहते हैं, पार्ट परचेज़ करना चाहते हैं, पार्ट लेना चाहते हैं, ठीक है, चाहे आप जौन से मर्ज़ी डिस्ट्रिक्ट से हैं तो रब्ता कर सकते हैं। ठीक है जी, तो ये पूरे की पूरी सर्विस लाहौर, कसूर, पत्तों की, मांगा मंडी, इधर जितने भी हमारे डिस्ट्रिक्ट हैं इधर अवेलेबल है आपके